بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفر المنع والجمود ولا يقضيه الإعطاء والجود إذ كل موت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بالظلم أولئك لهم الأمن وأولئك هم المهتدون یہ سورہ انعام کی آیت ہے. اس میں حقیقت ظلم پر گفتگو کی گئی ہے. ارشاد ہوتا ہے کہ وہ لوگ جو ایمان لائے وہ لم یلبسوا ایمانہم بظلم اور ان کے ایمان پر ظلم کا داغ نہیں آیا
उनके दामन ईमान को जुल्म ने गर्दालूद नहीं किया, उनके लिबास ईमान पर जुल्म की नजासत जहां नहीं आई। उलाएक लहुमुल आमन, आमन उन्हीं के लिए, वह उलाएक हुमुल मुहतदून, हिदायत याफ्ता वही है। हिदायत याफ्ता यही है। ये सूरह अनाम की आयत है, सिलसिला हजरत इब्राहिम के एहतजाजात का है, और जहां हजरत इब्राहिम अपनी कौम से कह रहे हैं कि मैं मुवहिद हूं, मैं बातिल के खुदाओं से नहीं डरता, और तुम चूंकि मेरे मालिक से, मेरे पैदा करने वाले से नहीं डरते हो, इसलिए तुम में और हम में समझौता तो किसी बात पे हो ही नहीं सकता, बजुज इसके कि तुमको अमन मयस्सर नहीं है। तो अय्युल फरीकैन अहक्कु बिलअमन इन कुंतुम तअलमून, बताओ अगर तुमको इल्म है कि हम दोनों फरीक, क्या हम दोनों अमन के सजावार हैं कि तुम कई खुदा को मानो और मैं एक की परस्तिश करूं। अमन किसके लिए है? और उसके साथ ही इरशाद हुआ, वो लोग जो ईमान लाए और जिनके दामन ईमान को जुल्म ने मस नहीं किया, आमन उन्हीं के लिए है। मामून वही हैं, हिदायत याफ्ता वही हैं, सही रास्ते पर चलने वाले वही हैं। आज सारी दुनिया में ये एक अहम तरीन मसला बना हुआ है। सियासी जमातें अगर इस मसले को अपनी फिक्र की बुनियाद बना लें तो वजह है। मजहबी जमातें अगर इसको फिक्र मजहब की असास करार दें तो यकीनन सही है। फलसफा अगर इसको अखलाकियात की जान करार दे तो नामुनासिब नहीं है। बहरहाल जुल्म हर एतबार से कबी है। जुल्म अकलन बुरा है, किसी मंजिल पर जुल्म की इजाजत नहीं दी जा सकती, और खुदा जुल्म को पसंद नहीं करता। आज हम एक ईसाले सवाब की मजलिस में शरीक हैं, और जिसके ईसाले सवाब की मजलिस में हम शरीक हैं उसको एक बरस पहले हुकूमत इराक ने सूली दे दी थी, और वो हम ही में से था। वो दिन और आज का दिन, तकरीर करने से पहले मैं रेडियो पे सुन के आ रहा हूं कि इस वक्त सारे इराक में एक हंगामा है, इस वक्त और मुसलसल गिरफ्तारियां हो रही हैं, और इराक और ईरान के ताल्लुकात टूट चुके हैं, सिफारतें वापस बुलवा ली जा चुकी हैं, एक दूसरे के सफीर तलब किए जा चुके हैं। कोशिश यह की जा रही है कि अपने मजालिम पर पर्दा डालने के लिए दूसरी हुकूमतों को बदनाम किया जाए।
بہرحال ہمارا موضوع سیاسی نہیں ہے، ہم اپنے ایک دوست کی یاد کو تازہ رکھنے کے لیے یہاں جمع ہیں، اور اس سلسلے میں اگر ہمارے دل و دماغ کی ہدایت ہو سکتی ہے تو ہم اس کو غنیمت جانیں گے. میں بحث کو تو شروع کرتا ہوں مگر میں نہیں سمجھتا کہ جو وقت مجھ کو میسر ہے میں اس میں تقریر کو ختم کر سکوں گا. عنوان تو آپ کے سمجھ میں آ گیا، میں اتوار کو صبح کو 10 بجے پھر یہیں تقریر کروں گا، اور یہ سیف شاہدانی مرحوم کے سلسلے کی مجلس ہے، ان کا بڑا احسان ہے ہم پر، اس لیے یہ گفتگو اس دن بھی رہے گی آنے والے اتوار کو. اس وقت چند باتیں آپ کے پیش نظر ہیں میری مجلس میں. میرے عزیز اور میرے ہمکار علماء گلگت بھی بیٹھے ہوئے ہیں، وہ الگ اپنی فریادیں لے کر آئے ہیں کہ ان علماء، اور اس سلسلے میں وہ ایک جلسہ عام کریں گے. ظاہر ہے وہ بھی ایک سیاسی گفتگو ہوگی، میں اس میں بھی دخل نہیں دوں گا. لیکن ہے یہ بات کہ وہ کسی قسم کا نظام حکومت ہو، انارکی ہو، منارکی ہو، شخصی سلطنت ہو، جمہوریت ہو، آمریت ہو، یا چند سری حکومت ہو، اگر کہیں بھی ظلم آ جائے تو وہ نظام حکومت بدل دیے جانے کے قابل. یہ ایک عجیب بات، یہ یہی نہیں ہے کہ شخصی حکومت میں ظلم نہیں ہوتا، یہی نہیں ہے کہ جمہوریت میں ظلم نہیں ہوتا. اگر جمہوریت میں ظلم نہیں ہوتا تو آج ہر سیاسی پارٹی پاکستان میں اس طرح سے فریاد نہیں کرتی کہ ہم یہ حقوق دلائیں گے، یہ حقوق دلائیں گے، یہ حقوق دلائیں گے. بہرحال ہر طرف سے فریادیں اور ہر طرف سے آوازیں بلند ہیں، اور بہرحال شام سے جب یہ گلگت کے احباب میرے پاس آئے تو مجھے بے انتہا صدمہ ہوا، بے انتہا صدمہ ہوا، اس لیے کہ سید علماء کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور اس دور میں جبکہ شخصی حکومتوں کا کوئی مقام نہیں ہے، پاکستان ہی میں ایک ریاست اگر اس طرح سے عمل پیرا ہو تو وہ حد درجے قابل نفرت ہے. اور اس سلسلے میں ظاہر ہے کہ علماء گلگت جو یہاں تشریف لائے ہیں وہ بھی اپنے طریقہ کار کو پیش کریں گے، اور آپ حضرات بھی سنیں گے جو کچھ ہوگا. ظاہر ہے جب فریادوں کو بلند کرنا ہے تو بہر صورت بلند کرنا ہے، اس لیے کہ ایک ہی صورت ہے کہ خبردار کسی کو برا نہ کہو، خبردار کسی کو برا نہ کہو، اور پھر پکار کے برا کہنا تو اور برا ہے، مگر اللہ نے اس کی بھی اجازت دے دی اگر وہ مظلوم ہے. آپ نے دیکھا، مظلوم کو اجازت دے دی گئی ہے کہ پکار کے برا کو. لا یحب اللہ الجہر بالسوء، خدا پسند نہیں کرتا ہے پکار کے برا کہنے کو، لیکن الا من ظلم، مگر جب مظلوم کسی کو برا کہے تو سننا پڑے گا، سننا پڑے گا، اس لیے کہ ظلم کرنے والے نے مظلوم کو حق دے دیا ہے برا کہنے کا. ظلم کرنے والے نے مظلوم کو حق دے دیا ہے کہ وہ برا کہے.
बात दूर तक जाए, जहां जहां तारीख में जुल्म हुआ है और जहां जहां तारीख में मजलूम मुर्तसिम है, जहां जहां मजलूम इल्तिसाम पाता है, वहां अगर वो मजलूम जालिम को नासजा कहे तो कोई ताज्जुब की बात नहीं। और फिर कुरान जिसकी तिलावत का इतना सवाब है, वहां बार बार जुल्म पर लानत है, अला लानतुल्लाह अला जालिमीन, बार बार वजाहत के साथ कि जुल्म करने वाला रहमत खुदा से दूर है। तो आपने आज यकीनन सुना होगा, बीबीसी को सुना होगा, पाकिस्तान के रेडियो को सुना होगा कि इस वक्त क्या आलम है इराक का। मतलब ये कि खून बहाकर उस पर मिट्टी नहीं डाली जा सकती, खून बड़ा सयाल होता है, देखने को जम जाता है मगर होता है बड़ा सयाल, और जब मौजे मारता है तो हुकूमतों को उलट देता है। जब तूफान की सूरत में आता है तो बनी उमैया नहीं रहते, बनी अब्बास नहीं रहते, सासानी नहीं रहते, सामानी नहीं रहते, सफारी नहीं रहते, ताहिरी नहीं रहते, सलजूकी नहीं रहते, मुगलिया ताजदार नहीं रहते, इसलिए कि खून मवाज है और वो खून बराबर उलटता जाएगा जब तक कि कोई पर्दा गैबत से बाहर आए। बहरहाल ये समझ के तकरीर को शुरू किया जा रहा है कि आप बुनियाद से वाकिफ हैं, बुनियाद से वाकिफ। मामून रशीद ने इमाम रजा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अब रसूलुल्लाह कुरान ने इमामत के लिए शर्त क्या लगाई, कुरान ने इमामत के लिए शर्त क्या लगाई है। इरशाद फरमाया मामून कुरान ने कयामत तक के लिए हर जालिम की इमामत को हराम करार दिया, ला यनालो अहदि जालिमीन, इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين, मेरा अहद इमामत जुल्म करने वालों को नहीं पहुंच सकता, जालिम इमाम नहीं होता। तय हुआ जालिम इमाम नहीं होता, जालिम को इमाम इजाजत नहीं दे सकता कि वह दूसरों को नमाज पढ़ाए, इसलिए ये एक मुस्तकिल मसला है फिका का कि जहां शर्त है इजाजत है इमाम की नमाज में कि जब तक इमाम से इजाजत न मिले ये नमाज नहीं पढ़ा सकता है। कुछ ऐसी नमाजें भी हैं वहां इमाम के पेश नजर यही है कि आदिल है कि नहीं, और जिसको इमाम आदिल जाने, जिसको इमाम आदिल जाने, मसला फैल जाता है। बहरहाल इमामत वहां है जहां जुल्म नहीं है, वो इमामत कायनात की हो या इमामत मस्जिद की हो, वो इमामत नमाज के दौरान में हो या इमामत खल्क इलाही की हो, अदालत लाजिम है, जुल्म और इमामत साथ नहीं जाते।
और फिर हम तो उनके मानने वाले हैं कि जहां जुल्म को इस पूरी तरह से पेश किया गया खुतब में, मवाइज में, हिकम में, कलमात में, उठते बैठते चलते फिरते कि नहजुल बलागा भरी हुई है फकत इरशादात। शायद किसी मौजू पर इतनी ज्यादा गुफ्तगू अमीर मोमिनीन ने की हो, खुतबा शख्शकिया से लेके कलमात खिसार तक हर वक्त यही गुफ्तगू की कि जहां जुल्म हुआ है वहां मजलूम ने सब्र किया, मजलूम ने सब्र किया, जुल्म तो बाकी नहीं रहा, सब्र रह गया, मगर इस बाकी रहने वाले सब्र ने जुल्म को हमेशा के लिए काबिल लानत करार दिया। अमीर मोमिनीन फरमाते हैं कि मैंने देखा हराओ तुराओ सी नाबाओ, मैं देख रहा था मेरी मीरास लुट रही थी। खुदा शख्शकिया, अराओ तुराओ सी नाबाओ, सबर तू, मैंने सब्र किया। वह फिल आईन कदा व फिल हल्क शजा, मेरी आंखों में कांटे थे, मेरे हल्क में फांस थी, मैं सब्र कर रहा था और दुनिया मुसलसल हक के खिलाफ काम कर रही थी। इतना सब्र किया कि जवान बूढ़ा हो जाए, इतना सब्र किया कि रात दिन में बदल जाए, दिन रात में बदल जाए, नूर तारीकी में बदल जाए, इतना मैंने सब्र किया। और फिर उसके बाद इरशाद फरमाते हैं खुतबे को खत्म करके कि तिलकद दारुल आखिरह नजअलुहा लिल्लज़ीना ला युरीदूना उलुवन फिल अर्ज़ वला फसादा वल आक़िबतु लिल्मुत्तक़ीन, और आखिरत तो उनके लिए है ही नहीं जो जमीन में फसाद करे। आखिरत उन्हीं के लिए है जो जमीन में फसाद न करें और साहिबाने तकवा हों। वल्लाही लकद समिऊहा वउहा, ये लोग इस आयत को सुन चुके थे, इस आयत को पढ़ चुके थे, इसके बावजूद इन्होंने इस आयत की रियायत नहीं की। मकाम आदल और अली, नाज है हमको, नाज है हमको कि अली के बदतरीन क्रिटिक ने भी, अली के बदतरीन नक्काद ने भी अली के दामन पर यह इल्जाम या यह दाग नहीं डाला कि अली ने जुल्म किया। अली के बदतरीन नाकिद ने, क्रिटिक ने, तबसरा करने वाले ने यह नहीं कहा कि अली जुल्म करते थे। इस बात से हमको नाज, और फिर वो जुल्म क्या करे जो ये कहता हो कि वल्लाही खुदा की कसम लौ उसीतुल अकालीम सबा बेमा तख्त अफला के हा, मुझे अगर सातों अकलीम दे दिए जाए और उनके आसमानों के तहत जो कुछ है वो भी अगर दे दिया जाए, वल्लाही लौ उतीतु अकालीम सबा बेमा तख्त अफला के हा, अन आसी अल्लाह फी नमलतिन
اطلبها جلب شعيره ما فعلت صرف اس لیے کوئی مجھے اگر سات اقلیم کی حکومت دے دے کہ چونٹی کے منہ سے میں اس چھلکے کو چھین لوں کہ جس کو اس نے اپنے منہ میں تھام رکھا ہے تو خدا کی قسم یہ کام میں نہیں کروں کے لیے بڑی قوت دل کی ضرورت ہے. یہ جملہ کوئی معمولی نہیں ہے. بڑے بڑے نقاد بیٹھے ہوئے تھے کوفے کی مسجد میں خطبے کے سننے والے, وہ یہ کہہ سکتے تھے کہ یہ علی یہ کیا کہہ رہے ہیں, یہ تعلی ہے, یہ مبالغہ ہے. نہیں, دنیا علی کی فطرت سے واقف تھی کہ خدا کی قسم علی ایسا نہیں کریں گے. اگر ان کو سات اقلیم کی حکومت دی جائے تو جب بھی یہ ایک چونٹی کو نہیں ستائیں گے. کیوں؟ ارشاد فرمایا ان دنیا کو محاذا احوان اندی من ورقت فی فرفم جرادت تغزمها. تمہاری یہ ساری دنیا, تمہاری یہ ساری دنیا میرے نزدیک اس کیڑے کے منہ کے پتے سے زیادہ کم قیمت ہے جس کو وہ چاپ کے تھوک دیتا ہے. الفاظ کو دیکھیے, احوانو من ورقتن فی فم جرادتن تغزمها. جرادہ لکف, ٹڈی دل, وہ چھوٹا سا کیلا جو پتوں کو کھاتا ہے اور پھر تھوک دیتا ہے. کہ وہ تھوکے ہوئے پتے سے زیادہ علی کے پاس تمہاری دنیا کی قیمت نہیں ہے. مولا علی وہ نعیم یفنا, مولا علی ولذت لا تبقى. علی کیا کرے گا ان نعمتوں کو لے کے جو فانی ہونے والی ہیں, علی کیا کرے گا ان لذتوں کو لے کے جو باقی نہیں رہنے والی. کوئی ہے, کوئی ہے اس قسم کی گفتگو کرنے والا؟ واللہ لان ابی تعالی حسق السعدہ نے مصحدہ و اجر فی الاغلال مصفدہ احب الی من القى اللہ و رسوله فی یوم القیامت ظالما لبعض العباد. خدا کی قسم علی کو رات بھر کانٹوں پہ سلا دو, خدا کی قسم علی کو سر سے لے کے پیر تک زنجیریں پہنا دو, علی کو پسند ہے بجائے اس کے کہ قیامت کے دن میں اللہ کے سامنے ظالم محشور ہوں. مشہور خطبہ ہے, عقیل کو بٹھا کے یہ خطبہ دیا ہے نہج البلاغہ. خطبے کا نشان 222. آپ نے دیکھا, مگر امیر المومنین فقط یہی نہیں ہے کہ اپنے مقام عدل کو بتلا رہے ہیں, بلکہ کچھ اور بھی منزلیں معین کرتے ہیں تاکہ آپ سمجھ جائیں. علی فرماتے ہیں یوم العدل علی الظالم اشد من یوم الجور علی المظلوم. عجیب جملہ ہے, آپ یاد رکھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں. مظلوم پر جس دن ظلم ہوا اس دن سے زیادہ سخت دن وہ عدل کا دن ہوگا جو ظالم پر آئے گا. کاش آج سمجھ سکتے. یوم العدل علی الظالم اشد من یوم الجور علی المظلوم. مظلوم پر جس دن ظلم ہوا تھا, ہوا تھا, وہ تڑپ رہا تھا, مگر اس سے زیادہ سخت وہ دن ہوگا جب ظالم سے بدلہ لیا جائے گا. جب ظالم سے بدلہ لیا جائے گا حکومتیں
कुछ इंसानों की जान ले लेती हैं, मगर फिर हुकूमतों की नींद उड़ जाती है, हुकूमतों की नींद उड़ जाती है, हुकूमतों को कहना पड़ता है माली वलिल हुसैन, मुझको हुसैन से क्या काम था, मुझको हुसैन से क्या काम था। आज खबर आए, कल खबर आए, दो दिन में खबर आए, अभी तो एक ही साल हुआ है, एक साल में 7 मर्तबा हमला हो चुका है। जैसे जैसे हम रेडियो को सुन रहे हैं, आज का हमला तो शदीद तरीन है, मालूम नहीं और कितने आदमी मुलव्वस होंगे। अब तक 36 आदमी को सुबह से लेकर इस वक्त तक सूली दी जा चुकी है, मगर यह है कि इंतकाम यह नहीं कि उसी एक मरने वाले का जिसका ईसा अलैहि सलाम के लिए आप जमा है, नहीं, जहां जुल्म आदत बन जाए, जहां जुल्म आदत बन जाए, वहां आदती जालिम मिजाज आदिल को नहीं समझ सकता, उसके जहन ही में नहीं है कि आदिल क्या चीज है, आदिल क्या चीज है। वक्त वाहिद में किसी पर जुल्म कर देना अपने इख्तदार के साथ, अपने इस्तेदाद के साथ, अपनी कुव्वत के साथ, अपनी ताकत के साथ, अपनी फौज के साथ, अपने रुपए के साथ, अपने आदमियों के साथ बड़ा आसान है। किसी आदमी को चलते हुए पिटवा दीजिए अगर रुपया है, या बजाहिर आसान है, मगर अंजाम कभी सोचा भी? अंजाम यही कि अगर उस इंसान ने जिस पर जुल्म हुआ है, अगर उसने सब्र का मुजाहरा किया है, सुकूत का मुजाहरा किया है, खामोशी का मुजाहरा किया है, सब्र से अगर वो झेल गया तो फिर बला दूर नहीं है। काश आप समझते, बला दूर नहीं है। पूछने वाले ने पूछा, ये आली जमीन से आसमान तक फासला कितना है, जमीन से आसमान तक फासला कितना है, बड़ी दूर का बात फासला है। पूछा तुमने, कुछ नहीं, आहे मजलूम का फासला है, एक मजलूम की आह का फासला, जमीन से आसमान तक एक मजलूम की आह का फासला है, तो बला दूर नहीं है। कब आए और फिर मुंतकिम हकीकी कभी इंतकाम में जल्दी नहीं करता, मुंतकिम हकीकी कभी इंतकाम में जल्दी नहीं करता, और जब जल्दी नहीं करता है तो जालिम को और डरना चाहिए। इन बातों को आप समझेंगे, मुंतकिम अगर इंतकाम में जल्दी ना करे तो जालिम और डरे कि किस किस को घेर रहा है। आपको मालूम है कि नाक़े सालेह को पाए करने वाला फकत एक आदमी था, मगर पूरी कौम को उलट दिया गया। अमीर मोमिनीन से पूछा गया कि मौला क्या बात है, नाक़े सालेह को तो एक ने पाए किया था। इरशाद फरमाया, इसलिए पूरी कौम को हलाक कर दिया गया कि पूरी कौम कातिल के फेल पे राजी हो गई, राजी हो गई थी। तो आपने देखा कि अगर मुंतकिम रुक रहा है तो यह देखने के लिए रुक रहा है कि और कौन कौन राजी है। अब अजाब एक पे नहीं आएगा, एक पे नहीं आएगा, पूरी कौम पर अजाब, पूरी कौम उलट जाए। इसलिए
हमेशा इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि देर हो गई, बदला नहीं लिया गया। नहीं, देर नहीं हुई, देर नहीं हुई, दायरे को बढ़ाया जा रहा है इंतकाम के, दायरे को इंतकाम के बढ़ाया जा रहा है। और जब उलटती है दुनिया तो उस वक्त आप खुदा की कसम कभी आप अंदाजा नहीं कर सकते, जब तक कि आप तारीख के सफहात को एक एक बात दीगरे गौर से पढ़कर न उल्टे। दुनिया में सबसे बड़ी ताकत थी ज़ारे रूस की, चुटकियों में उलट दिया। दुनिया में सबसे बड़ा एम्पायर था बिजेंटाइन एम्पायर, हवा की तरह खत्म हो गया। दुनिया में बड़ी ताकत थी रोमन एम्पायर, साये की तरह निकल गया। दुनिया में 655 बरस हुकूमत रही है बनी अब्बास की, मगर एक हलाकू ने सबको खत्म कर दिया। तो इस तरह से आप कभी ये ना समझें कि भाई इतने बड़े जुल्म करने वाले, इनसे कौन बदला लेगा। तो बदला लेना हमारा काम नहीं है, हमारा काम तो सब्र है। मजलूम ने सब्र किया, मजलूम के दामन से लिपटने वालों ने सब्र किया और सब्र कर रहे हैं, और सब्र कर रहे हैं। तो आपने देखा कि जुल्म अकलन कभी है और इल्मी मसला अगर पेश नजर रहे, जिस पर बहस शुरू होगी फिर, कि यह पहली मंजिल है कि जहां इख्तलाफ हुआ। हम में और इस्लाम के मुफक्किरीन में जहां इख्तलाफ हुआ है, नमाज रोजे में नहीं है, इख्तलाफ यहां है कि अकलन जुल्म कभी है कि नहीं। जो लोग इल्म कलाम से वाकिफ हैं वो जानते हैं अकलन जुल्म बुरा है कि नहीं। आपको मालूम है आपके मुखालिफीन ने यह कहा कि नहीं, अकलन बुरा नहीं है जुल्म, शरअन बुरा है, शरअन बुरा है। हुक्म किया शारे ने ऐसा न करो इसलिए बुरा है। इसमें कितनी राहें निकल आई इस पर फिर कभी गौर करें। मगर पहला मसला क्या किया, पहला मसला यह किया कि अक्ल को छीन लिया, यानी अक्ल को इस काबिल नहीं रखा कि अक्ल फैसला करे कि यह अच्छा है या बुरा है, बल्कि अब शराब बतलाए कि यह अच्छा है या बुरा है। वो क्यों शरा के हवाले किया, फकत इसलिए कि हामियों ने शरए मुबीन जो हुकूमतों के चश्म अबरू की गर्दिश पर फतवे देते हैं, अगर वो ये कह दें कि हुसैन का खून हलाल है तो वो जुल्म भी यजीद के दामन पर दाग नहीं बनता, इसलिए कि काजी शुरह का फतवा था। आप देख रहे हैं शरा के हवाले इसलिए किया कि शरा फतवा दे दे, मगर शरा के फतवे से क्या दरबार की फिजा यजीद के हमवार हो गई। अब्दुल वहाब सफीर रूम ने कहा खड़े होकर कि यजीद ये किसका सर है, ये तख्त किला में सर किसका है। उसने कहा हुसैन का। कहा यजीद अरब में कायदा नहीं है कि किसी का नाम तन्हा ले जब तक कि उसके बाप का नाम न लिया जाए। तो यजीद ने बाप का नाम नहीं लिया, कहा फातिमा के बेटे का सर है। उसने कहा यजीद फातिमा मोहम्मद की बेटी।
रसूल की बेटी, ये रसूल के नवासे का सर है। यजीद चुप हुआ। उसने कहा अमीर मेरा सिन 80 के करीब है, मैं इसी सिफारत के कारोबार में मदीना पहुंचा हुआ था, तो मैंने इसी हुसैन का बचपन देखा है कि इसका नाना कभी इसके दहने अकदस के बोल से लेता, कभी इसके गले के बोल से लेता, कभी इसके पेशानी के बोल से लेता, और ए यजीद आज तू छड़ी रख रहा है। حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي وسيدي ومولاي وربي خدا وندا واسطا محمد وآل محمد کا مرحوم کو جوار معصوم عطا فرما. ایک مرتبہ سورہ حمد، تین مرتبہ سورہ اخلاص. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خداوند واسطہ محمد و آل محمد کا ہمارے اموات کو بخش دے، ہمارے زندوں پر رحم فرما. پروردگار واسطہ محمد و آل محمد کا ہمارے علماء کی حفاظت فرما، تعجیل فرما.